नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एनकेडी कंप्यूटर जोन में। दोस्तों, इसके पहले मैंने कई वीडियो बना चुका हूं टाइपिंग से रिलेटेड। आज मैं एक वीडियो लेकर के आया हूं आप लोग के लिए, जिसके माध्यम से जो है आप ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपके कंप्यूटर में जो है इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। इंटरनेट कनेक्शन रहेगा तो आप बिल्कुल जो है टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके लिए आप जो है गूगल पेज ओपन करेंगे। गूगल पेज ओपन करने के बाद जो है आप इंडिया टाइपिंग टाइप करेंगे, इंडिया टाइपिंग टेस्ट। जैसे ही टाइप करेंगे तो जो फर्स्ट वाला ऑप्शन आएगा इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन होगा। तो आप करेंगे क्या, आगे मैं बता रहा हूं। ये पेज ओपन होने के बाद जो है आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ टाइपिंग टेस्ट। तो यहाँ पे देखिए हिंदी टाइपिंग टेस्ट में कौन कौन सा है, देखिए कृतिदेव, यूनिकोड, इस तरह करके है। इंग्लिश टाइपिंग में है और जो है टाइपिंग सर्टिफिकेट भी यहाँ से गेन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है आप जो है अगर आपकी टाइपिंग मतलब कि सही 30-40 अगर है तो बिल्कुल यहाँ पे जो है आप टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। और इससे यहाँ पे आपको स्पष्ट मालूम भी चल जाएगा कि अगर अपने आप सिस्टम में जो आपका सॉफ्टवेयर है उस पर प्रैक्टिस करते हैं तो आप उस पर टाइप करते करते जो है बोर हो जाते होंगे। तो आप यहाँ पे जो है अपना कंप्यूटर में जो है ये वेबसाइट ओपन कर करके जो है यहाँ से टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। तो देखिए मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ। इंग्लिश टाइपिंग पे क्लिक करेंगे, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पे। यहाँ पे आप टाइप करेंगे अपना नेम, तो देखिए ये टाइप करने के बाद जो यहाँ पे जो है आप टाइमिंग सेलेक्ट कर लेंगे, कितने देर के लिए करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ 1 मिनट के लिए, उसके बाद जो है यहाँ पे देखिए बहुत सारा पैसेज आ रहा है। जो पैसेज आपको टाइप करने का मन है वो पैसेज आप टाइप कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक पैसेज को ये उठाता हूं और सबमिट पे क्लिक करता हूं। देखिए जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक किया हूं तो ये जो है ओपन हो चुका है। तो मैं यहाँ पे जब क्लिक करूंगा उसके बाद जो है यहाँ पे टाइपिंग शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए टाइपिंग टेस्ट जो है टाइमिंग कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ये देखिए कितना टोटल मैं टाइप किया हूँ। स्किप जो किया हूँ 1 और बैक स्पेस किया हूँ 5 प्रेस किया हूँ, और जो है रॉन्ग टोटल टाइप किया हूँ 2। टोटल की प्रेस किया हूँ मैं 293, और टोटल वर्ड एरर जो है ये 3 है। देखिए नेट जो है WPM जो है यानी कि 54.40 का है, एक्यूरेसी 94.74 का है। तो इस प्रकार जो है आप अपना कंप्यूटर में जो है टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसके अलावा और भी कई वेबसाइट है जिसपे भी आप कर सकते हैं। तो आज मैं इस वेबसाइट के बारे में बताया हूँ। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर इस चैनल पे आप पहली बार विजिट करें तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो अपलोड किया जा सके आपका उसका नोटिफिकेशन मिल सके और उसका लाभ उठा सके। तो चलिए मिलता हूँ एक नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।